أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا اس وقت امت مسلمہ گزر رہی ہے یہ حالات بدترین حالات میں اودی وجہ یہ ہے کہ اسلام دے دامن دے اندر جتنے بھی مقدسات نے تمام مقدسات دی گستاخی اس دور اندر کیتی گئی اللہ رب العزت دی شان اقدس دے اندر گستاخی نبی رحمت رحمت دو عالم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی شان اقدس اندر گستاخی کتاب اللہ قرآن پاک دی بے ادبی بے حرمتی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین تبرع اے او مقدسات نے اسلام دے جنہاں نال ہر مسلمان بندہ محبت کردا ہے انہاں نوں کوئی بھی گل کو کرے تے مسلمان بندہ تڑپ جاندا ہے مسلمان بندہ جڑا ہے پریشان ہو جاندا ہے لیکن جن حالات تو اسی گزر رہے ہیں اید اندر ان تمام مقدسات دی گستاخی کیتی گئی اور اس تو بڑی بدبختی یہ ہے کہ گستاخی کرن والے دندنانے پھر رہے انہوں نے کوئی کہن والا پچھن والا نہیں اور اس تو بڑی بدبختی ہے کہ من حیث الامت امت مسلمہ نے پوری امت نے مل کے کوئی ایسا سدباب نہیں سوچیا اسی سر جوڑ کے کوئی ایسا حل نہیں تلاش کیتا کہ آئندہ آن والے وقت اندر انہاں گستاخیاں کو روکیا کیا جا سکتا ہے ایسا کوئی لاعمل موجود نہیں پوری دنیا دے مسلمان کو چاہے وہ سعودیہ ہے چاہے وہ پاکستان ہے پوری دنیا دے جنے مسلمان نے ساڈے کسے کول انہاں نوں روکن دا کوئی سدباب نہ موجود ہے نہ اسی بہ کے سوچیا ہے بلکہ ایک کھوکھلا جا اسی عذر چکی پھرنے ہیں ہر مسلمان بڑا ہوئے یا چھوٹا ہوئے ایک کھوکھلا جا عذر ساڈے کول ہے تے مینوں لگدا ہے جی اللہ دے ہاں اسی پکڑے گئے تے اسی اس عذر تو ہی پکڑے جانے او عذر کی ہے جدو بھی ڈنمارک فرانس یا کسی بھی ملک اندر گستاخانہ خاکے یا کوئی بھی جدہ کم ہوندا ہے
ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਬਾਰਡਰਾਂ ਦੀ ਬੰਦਿਸ਼ ਹੈ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹੋਈਏ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਨਿਬੜ ਲੈਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਗੁਸਤਾਖਾਨਾ ਖਾ ਕੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਧੌਣਾਂ ਲਾ ਦਿੰਦੇ। ਅਸੀਂ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਰੀਏ ਕੀ, ਅਸੀਂ ਜਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਉਜ਼ਰ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਜਦੋਂ ਉਹ ਗੁਸਤਾਖਾਨਾ ਖਾ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਣ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਗੁਸਤਾਖਾਨਾ ਖਾ ਕੇ, ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬੇਹੁਰਮਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ। ਨਹੀਂ, ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੀ ਕਰਦੇ। ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜਾ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ। ਅਗਰ ਉਹ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾੜ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਅਗਰ ਉਹ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਡੀਆਂ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ? ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਖੋਖਲਾ ਦਾਵਾ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਜਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕੌਣ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਵੜਨ ਕੌਣ ਦਿੰਦਾ? ਗੱਲ ਇਹ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਬਣਾ ਕੇ ਅਤੇ ਨੈੱਟ 'ਤੇ ਚਾੜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਨੈੱਟ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰ 'ਚ ਬੈਠੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਨੈੱਟ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਤਾਂ ਨੈੱਟ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹਾਲੀਆ ਰਿਪੋਰਟ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਸਭ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੈੱਟ ਕਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਹੋਤਾ ਹੈ। ਸਭ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੰਦੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਔਰ ਗੰਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਕਾ ਇਨਕੋ ਦੇਖਣਾ ਔਰ ਇਨਕੀ ਸਰਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਉਹ ਨੈੱਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਗੁਸਤਾਖੀਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਨੈੱਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਸਾੜਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਨੈੱਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਡੇ ਅਕਾਬਰ ਦੀਆਂ ਗੁਸਤਾਖੀਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਨੈੱਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਡੇ ਮੁਕੱਦਸਾਤ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਨੈੱਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਆਪ ਹੀ ਉਡਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਨੈੱਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਆਪਣੇ ਆਪ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦੋ, ਅਗਰ ਇਸੇ ਨੈੱਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਇਸੇ ਨੈੱਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਦੇਵੇ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਨਾ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਵਾਲੇ, ਉਹ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਸਨ, ਉਹ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਜਿੰਨਾ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਅਦਬ ਕੀਤਾ ਵੀ ਤੇ ਕਰਵਾਇਆ ਵੀ। ਉਹ ਕੌਣ ਸਨ? ਉਹਨਾਂ ਅਦਬ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ? ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਦਬ ਕਿਵੇਂ ਸਿਖਾਇਆ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨੇ? ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਕਰਨਾ, ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ। ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਮੈਂ ਜੋ ਕੁਛ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ, ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੇ ਸਮੇਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। میرے گھر تو سانے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک دا نام آئے درود محبت نال پیار نال ذوق نال شوق نال ادب نل پڑھنا تے ساریاں پڑھنا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب زباں پر محمد کا نام آ گیا آسماں سے درود و سلام آ گیا جب زباں پر محمد کا نام آ گیا آسماں سے درود و سلام آ گیا ہونٹ کھولے تو رحمت برسنے لگی ہونٹ کھولے تو رحمت برسنے لگی جب وہ بولے تو رب کا قرآن آ گیا فرمایا اِنَّا
अरसलना का शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरा लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक्किरूहु व तुसब्बिहूहु बुकरतन व असीला। पैगंबर असी तुहानू मुबशर बनाया नजीर बनाया ले तो मिनू बिल्लाही ताकि तुहाडे उत्ते ईमान लैके आण लोग अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल ते ईमान लैके आण। अगे की आख्या तीन जुमलियां ते गौर करना है व तू अज़िरू फरमाया इमाम दारो इज्जत करो के दी मोहम्मद रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी वातु वकीरुहु तौकीर करो के दी मोहम्मद रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी वातु सब्दिहुहु तस्बीह बयान करो के दी तस्बीह के दी बयान करी दिए अल्लाह दी वातु सब्दिहुहु तस्बीह बयान करो के दी बोलो अल्लाह दी यानी एंड वाले जुमले दा ताल्लुक अल्लाह नाले पिछले दोवां जुमलियां दा ताल्लुक नबी पाक दे नाले यानी जी कह लो तीन बारी हू हू आया वातु अज़िरू एहू दी ज़मीर गई मेरे पैगंबर वल वातु अक्किरू एहो दी ज़मीर गई मेरे पैगंबर वल वातु सब्दिहुहु ज़मीर गई अल्लाह ताला वल यानी पहले तो जुमलियां दे अंदर अल्लाह ने मेरे पैगंबर दी तौकीर दा मेरे नबी दी इज्जत दा हुक्म दिता है ते एंड वाले जुमले दे अंदर अल्लाह ने अपनी तस्बीह दा हुक्म दिता है फैसला बादिया रब कमली वाले दादर सिखांदियां दसना चाहते ने रब ने नबी पाक दी इज्जत दा हुक्म पहले दिता है अपनी तस्बीह दा हुक्म बाद अंदर दिता है पहले मेरे पैगंबर दी इज्जत सिख फिर तेरिया तस्बीहां कबूल करांगा पहले मेरे पैगंबर दा अदब सिख फिर तेरिया तस्बीहां कबूल करांगा पहले मेरे पैगंबर दा अदब कर फिर तेरिया नमाज़ां कबूल करांगा पहले मेरे कमली वाले दा अदब करवा फिर तेरिया इबादतां कबूल करांगा। सोहणिया गल सीधी सीधी है गल साफ साफ है तो जनाब सौ खत रस्सा ते सिरे ते गंढ सोहणिया जिहड़ा तेरा अदब नहीं करदा मैं रब दियां नमाज़ां कबूल नहीं करदा मैं ओहदियां इबादतां कबूल नहीं करदा। सोहणिया गल मुका दित्ती है जिहड़ा तेरा कुछ नहीं लगता साडा भी कुछ नहीं लगता अल्लाह जिहड़ा तेरा कुछ नहीं लगता बोलो साडा भी कुछ ने रब अदब सिखा रहे ने निस्बत मुस्तफा भी बड़ी चीज है निस्बत मुस्तफा भी बड़ी चीज है जिसकी निस्बत नहीं उसकी बख्शिश नहीं खुद अल्लाह ने नबी को ये फरमा दिया जो तुम्हारा नहीं वो हमारा नहीं अल्लाह खुआ। और सुनो सुनो गल दीवाने मुक गए ने कमली वाले दे जो दीवाने जिंदा सन जो परवाने जिंदा सन किसी की जरूरत सी कमली वाले दे बारे बोल जाए उस कुत्ती चुस
ਜ਼ਬਾਨ ਖਿੱਚ ਲਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਹਿੱਕ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਕੰਬਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਅਦਬ ਦੱਸ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਵਿਹਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਰਹਿ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਖੋਖਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਰਹਿ ਗਏ। ਅੱਲਾ ਲਾ ਵੇਖੋ ਦੀਵਾਨਾ, ਜ਼ੁਲਮ ਪਰ ਜ਼ੁਲਮ ਸਹਿ ਕਰੀਏ ਬੋਲੇ ਬਿਲਾਲ, ਜ਼ੁਲਮ ਪਰ ਜ਼ੁਲਮ ਸਹਿ ਕਰ ਯੇ ਬੋਲੇ ਬਿਲਾਲ, ਜ਼ਾਲਿਮੋ ਗਲਤ ਹੈ ਯੇ ਤੁਮਾਰਾ ਖਿਆਲ, ਦਾਮਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਛੋੜ ਦੂੰ, ਇਤਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਇਮਾਂ ਹਮਾਰਾ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਮਾਇਆ ਲੈ ਤੋ ਮੈਨੂੰ ਬਿੱਲਾਹੀ ਵਰਸੂਲ ਹੀ, ਵਾਤੂ ਅਸਿਰੂ ਵਾਤੂ ਅਕਿਰੂ ਵਾਤੂ ਸਫਿਓ ਬੁਕਰਾ ਦਮਵਾਸੀ। ਸਹੀਹੁਲ ਬੁਖਾਰੀ ਚ ਆਉਂਦਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਸਨ ਤੇ ਬੁੱਢੇ ਸਨ, ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਸਿਰ ਦੇ ਵਾਲ ਚਿੱਟੇ, ਜ਼ਈਫੁਲ ਉਮਰ ਬੁੱਢਾ ਸਨ, ਨਾਮ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਸਬਾਤ ਬਿਨ ਲੈਸ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ। ਕਾਫਰਾਂ ਨਾ ਸ਼ਰਾਰਤ ਸੋਚੀ, ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਵੀ ਤੂੰ ਵੱਡਾ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਪਾਕ ਵੱਡੇ ਨੇ, ਜ਼ਾਹਰ ਇਹ ਬੁੱਢਾ ਬੰਦਾ ਇਹਦੀ ਉਮਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਕਹੇਗਾ ਨਬੀ ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਵਾਂ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਇੰਨਾ ਕਹੇਗਾ ਨਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹਾਂਗੇ ਓਹੋ ਇਹ ਵੱਡਾ, ਵੇਖੋ ਅਦਬ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਆਖਿਆ। ਓਏ ਕਾਫਰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ, ਕਾਫਰ ਬੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਲੱਗੇ ਨੇ ਗੁਸਤਾਖੀਆਂ ਕਰਨ, ਲੇਕਿਨ ਉਦੋਂ ਦੀਵਾਨੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਨ, ਉਦੋਂ ਪਰਵਾਨੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਨ, ਕਾਫਰਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਤੋੜਨ ਵਾਲੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਨ। ਅੱਲਾ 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 ਤਵੱਜੂ ਕਰਨਾ ਖਦਰਾ ਤੇ ਜ਼ੀਵਕਾਰ ਕਾਰ ਕਰਦੇ ਜਾਣਾ ਦਰਾ, ਸੈਯਦ ਨਾਦਰਾ ਤੇ ਸਬਾਤ ਬਿਨ ਲੈਸ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਮੱਕੇ ਦੇ ਕਾਫਰ ਕੋ ਆ ਗਏ, ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਬਾਤ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਪੁੱਛੋ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਅੱਛਾ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸ ਤੂੰ ਵੱਡਾ ਹੈ ਜਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਵੱਡੇ ਨੇ, ਤੂੰ ਵੱਡਾ ਹੈ ਜਾਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਵੱਡੇ ਨੇ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਸੁਣਨਾ ਤੇਰਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਦੀਵਾਨੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੇ, ਪਰਵਾਨੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੇ, ਆਕਾ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜੇਬਾਂ ਗਰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਿੱਧਾ ਰਹਿ ਗਏ, ਨਾ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤਜੋਰੀਆਂ ਬਣਨ ਵਾਲੇ ਸਿੱਧਾ ਰਹਿ ਗਏ, ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਦੀਨ ਲੋਕਾਂ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਖਿਤਾਬਤਾਂ ਵੇਚ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਮੌਲਵੀਆਂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਵੇਚ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਦੀਨ ਵਿਕ ਗਿਆ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਲੋਕੋ। ਉਹ ਹੋਰ ਲੋਕ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾਂ ਜਪ ਲਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਸਬਾਤ ਦੱਸ ਨਾ ਤੂੰ ਵੱਡਾ ਹੈ ਕਿ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਵੱਡੇ ਨੇ, ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਬਾਤ ਜਵਾਬ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਪੈਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਹੋਇਆ ਵਾਂ ਪਰ ਵੱਡੇ ਫਿਰ ਵੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ, ਪੈਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਹੋਇਆ ਵਾਂ ਪਰ ਵੱਡੇ ਫਿਰ ਵੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ। ਫਾਬੋਹੇ ਤੱਲਾਜ਼ੀ ਕਾਫਰ, ਕਾਫਰਾਂ ਦੀ ਬੋਲਤੀ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਨੇ, ਦੀਵਾਨੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੇ, ਪਰਵਾਨੇ ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੇ। ਸਹੀਏ ਦੇ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ, ਹਿਜਰਤ ਦੀ ਰਾਤ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ, ਹਿਜਰਤ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੈ, ਹਜ਼ਰਤ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਲੋਕ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰਨ ਆਏ ਨਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਦਾੜੀ ਦੇ ਵਾਲ ਸਫੈਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀ ਦਾੜੀ ਦੇ ਸਫੈਦ ਵਾਲ ਮੁਬਾਰਕ ਕੰਮ ਨੇ, ਤੇ ਲੋਕ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਲਾਮ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਹਾਲ ਚਾਲ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਵੱਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਵਾ ਸਿੱਦੀਕ ਤੇਰੇ ਅਦਬ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਵਾ ਸਿੱਦੀਕ ਤੇਰੇ ਇਤਰਾਮ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਾਦਾ ਅਦਬ ਚੁੱਕੀ ਫਿਰਨੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਹਦੀਸਾਂ ਵੇਚੀ ਫਿਰਨੇ ਹਾਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਤੀਰ ਵੇਚੀ ਫਿਰਨੇ ਹਾਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ, ਮੁੱਕ ਗਏ ਨੇ ਦੀਵਾਨੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ, ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਖੋਖਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਸਤਾਖਾਨਾ ਗੱਲ
ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਵੀ ਕੰਨ ਵਲੇਟ ਕੇ ਫਿਰਨੇ ਆ। ਉਹ ਲੋਕੋ ਵੇਖੋ ਜਿੰਨਾ ਅਦਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਿਦੀਕ ਨਾਲ ਸਲਾਮ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਸਿਦੀਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਵਾ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰਾਂ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾ ਗੁਲਾਮ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਆਕਾ ਕੌਣ ਹੈ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੀਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਧੁੱਪ ਪੈਂਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੱਪੜਾ ਪਕੜਿਆ, ਕੱਪੜਾ ਲੈ ਕਰਕੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਪਾਕ ਚਿਹਰਾ ਮੁਬਾਰਕ ਤੇ ਸਾਇਆ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਨਾਲੇ ਸਾਇਆ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਨਾਲੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੈ ਸਿਦੀਕ ਨੌਕਰੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਕੋ ਮੈਨੂੰ ਆ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਸਲਾਮ ਆਖੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਵੱਲ ਜਾਏ ਨਾ। ਉਹਨਾਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਅਦਬ ਕੀਤਾ ਵੀ, ਅਦਬ ਕਰਵਾਇਆ, ਅਦਬ ਕੀਤਾ ਵੀ, ਅਦਬ ਸਿਖਾਇਆ ਵੀ। ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਾੜੀ ਦੇ ਸਟਾਈਲ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਰਵਾਹ ਹੀ ਕੋਈ। ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਟਿਕਟੋਕ ਤੇ ਨੰਗੇ ਸਿਰ ਹਦੀਸ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਪਰਵਾਹ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਹੋਰ ਲੋਕ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨਾਲ ਬੋਲਣਾ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਹਦੀਸ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਖੋਖਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਵਿਹਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਖਦਰਾ ਤੇ ਜ਼ੀਵਕਾਰ ਕੌਰ ਕਰਦੇ ਜਾਣਾ ਦਾ ਰਾਹ। ਮੈਂ ਲੋਕ ਕੋ ਗੱਲਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਨੇ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ, ਛੱਡ ਗਏ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਲੋਕ ਛੱਡ ਗਏ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਸਾਥ ਛੱਡ ਗਿਆ। ਮੈਂ 2-4 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਬਾਤ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਗੇ ਵੀ ਸੁਣਾਈ ਹੋਏ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਸਾਂ। ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਨਾ ਅਮਰੂਦ ਖਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਮੈਂ ਯਾਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਉਜ਼ਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਏ, ਬਗੈਰ ਸ਼ਰੀ ਉਜ਼ਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਛੱਡੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਲਾਨਤ ਫਰਮਾਈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਲਾਨਤੀ ਚੰਗਾ ਜੀ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਤਵੱਜੋ ਹੋਰ ਲੋਕ ਸਨ, ਅੱਜ ਹਦੀਸਾਂ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਪਰਵਾਨੇ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਕਈਆਂ ਮੀਲਾਂ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਦੀ ਖਾਤਰ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਹੈ, ਸਿਰਫ਼ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਦੀ ਖਾਤਰ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਗਿਆ। ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ? ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਹਦੀਸ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਖਦਰਾ ਤੇ ਜ਼ੀਵਕਾਰ ਕੌਰ ਕਰਦੇ ਜਾਣਾ ਦਰਾ। ਮੈਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਾਤਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਦਰਾ, ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸੁਣਦੇ ਚਲੇ ਜਾਣਾ। ਸਹੀ ਉਲ ਬੁਖਾਰੀ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ, ਮੈਂ ਬੁਖਾਰੀ 'ਚ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਸਹੀ ਉਲ ਬੁਖਾਰੀ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੂ ਸਲਾਮ ਦੇ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਖੱਬਾ ਬਿਨ ਅਰਤ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ, ਲੁਹਾਰਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਲੋਹੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਸ ਮਾਲਕ ਦੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਾਫਰ ਨਾ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਨਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਨੇ ਛੁੱਟੀ ਕਰਾ ਦਿੱਤੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਜਾ ਚਲਾ ਜਾ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ, ਕੰਮ ਛੱਡ ਕੇ ਆ ਗਏ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਛੱਡ ਕੇ ਮੇਰਾ ਖਬਾਬ ਆ ਗਿਆ ਏ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਉਹਦੀ ਕੀਮਤੀ ਨਹੀਂ ਜਿੱਡਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਸਾਥ ਕੀਮਤੀ ਏ, ਨੌਕਰੀ ਉਹਦੀ ਕੀਮਤੀ ਨਹੀਂ ਜਿੱਡਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਸਾਥ ਕੀਮਤੀ ਏ, ਪੈਸੇ ਧਰਮ ਦੇ ਦਿਨਾਰ ਉਹਨੇ ਕੀਮਤੀ ਨਹੀਂ ਜਿੱਡਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਸਾਥ ਕੀਮਤੀ ਏ। ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਜਰਮਨੀ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇ ਦੇਵੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਵਾਉਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਖੱਟ ਲਿਆ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣ ਕੇ, ਲਾ ਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਪੈਕਰ ਤੇ ਮੈਂ ਜਾਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਉਹ ਹੋਰ ਲੋਕ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਇਆ ਹੈ, ਆ ਕੇ ਵਾਪਸ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਈਆਂ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਖੜੀ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਲੈਣ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਲਿਆ ਮੇਰੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕੱਢਣਾ। ਹਾਏ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਤੇਰੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗਾ, ਨਾਲ ਡਬਲ ਦੇਵਾਂਗਾ, ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦੇ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਮੰਨੀ ਜਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਮੰਨੀ ਜਾ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰੋਕਦਾ, ਬਸ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਨਕਾਰ ਕਰ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਡਬਲ ਦਿਆਂਗਾ, ਡਬਲ। ਹਾਏ ਹਾਏ,
सैयदना हज़रत खब्बाब बिन रद्दा चेहरा सुर्ख हो गया है, अखां लाल हो गईयां ने फरमाया साडा तालिबा तमाशा समझिया तू साडी मोहब्बत नू, जा तू दूजी वारी मर के जिंदा हो के आ जावे, तेरियां नस्लां मर के जिंदा हो के आ जान, इस गल नू तू तरसेगा कि मैं कमली वाले ते इनकार करा। खब्बाब अपने जिस्म दे टुकड़े करवा सकते पर कमली वाले ते इनकार नहीं कर सकते। तमाशा समझिया को साडे रंगे थोड़े साडे एक किलो सेब वेचण वास्ते 40 झूठियां कसमां चुक लैणियां, एक थान कपड़े दा वेचण वास्ते ज़बान चो 100 झूठ बोलणे साडे रंगे थोड़े साडे। हाय हाय अल्लाह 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 तवज्जो करना खदरा तेजी वक्त दीवाने मुक गए अल्लाह दी कसम दीवाने मां अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना खदरा तेजी वकार कौर कर दे जान दरा। सही अल बुखारी विच लिखिया फैसला बादिया सही अल बुखारी विच लिखिया है बुखारी शरीफ अंदर आंदा है नबी पाक सलातो सलाम दे एक सहाबी दा वाकया जरा सुनना तवज्जो दे नाल गौर नाल दिल दीआं तख्तियां ते नोट करके लै जा। मक्के दे चौक अंदर संगलां विच बन के लियांदा गया नबी पाक दे दीवाने ते परवाने नूं इंज चौक अंदर लिया के खड़ा कर दिता गया है ते लोकां नूं बुलाया गया है मजमा लग गया मजमा लग गया है बंदे कट्ठे हो गए ने ते हाथां विच छुड़ियां फड़ियां ने हाथां विच टोके ते तलवारां ते खंजर फड़े ने। कहिंदे ने आ जिहड़ा बंदा सामने खड़ा है ना इस जिंदा दे असीं हाथ ला देने ने जिंदा दा नक कट देना है जिंदा दे कान कट देने ने इस जिंदा दे असी जिस्म दे टुकड़े टुकड़े कर देने ने ना। अल्लाह अकबर दा नाम खुबैब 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 रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुबैब कोई आखरी तमन्ना होवे ते दस ना तेरी तमन्ना पूरी कर दिती जाए पर माया तमन्ना है वे दो रखत नमाज पढ़ लैण दियो। मैं चाहना वा मैं अल्लाह दे हुजूर दो रखत नमाज पढ़ के फिर दुनिया तो जावा। नमाज दा टाइम दे दिता गया हजरत खुबैब दो रखत नमाज पढ़दे ने बुखारी च लिखिया जे बुखारी पढ़िया करो और टिकटॉक छड्डो बुखारी पढ़िया करो और फेसबुक नूं अग लाओ बुखारी पढ़िया करो और छड्डो दुनिया दे रौले बुखारी पढ़िया करो। बुखारी चो बड़ा कुछ लभदा जे जदों दी असीं बुखारी छड्ड दित्ती है उदों दे दीवाने मुक गए ने जदों दी बुखारी छड्ड दित्ती है ना उदों दी गैरत ते शर्म भरम दा जनाजा निकल गया है। हजरत खुबैब रज़ी अल्लाह तआला दो रकत नमाज पढ़दे ने अखां चो आंसू डुलन लग पैंदे ना ते जदों अखां चो आंसू डुले ने ते मक्के दे काफरां नूं तरस आ गया है। कहिंदे ने खुबैब तेरियां अखां दे आंसू वेख के सानूं तेरी तरहम आ गया तरस आ गया है। एक कम कर दे निका जिहा कम कर दे ओह कम करना तेरे ज़िम्मे असीं तेनूं छड्ड देंगे। अपनी बीवी कोल तुर जा अपने बच्चियां कोल तुर जाओ जा मतीने दीआं आज़ाद फिदावां दे अंदर फैसला बादिया मैनूं दस ना क्या खुबैब दे बच्चे नहीं सन क्या खुबैब दे सीने च दिल नहीं सी क्या खुबैब दी बीवी नहीं सी क्या खुबैब नूं जीण दा हक नहीं सी क्या खुबैब दे सीने विच जीण दी रमक ते नमक नहीं सी। सब कुछ मौजूद सी लेकिन ना वार दिता कमली वाले तू सब कुछ वार दिता। खुबैब निका जा कम कर दे निका जा कम कर दे फरमाया बोलो की कम है अखेर ना कह दे जिथे मैं खड़ा वा इस जगह ते मुहम्मद रसूलुल्लाह जावण वो आ नहीं सकदे सानू बताए तू भी जाने आ नहीं सकदे बस तू जबान चो कह दे तेनू असी छड़ देवांगे ते मेरे खुबैब दियां अखां सुरख हो गईयां। फरमाया तमाशा समझिया जे मुहब्बत दा मजाक समझिया जे साडी यारी दा तमाशा समझिया जे साडे प्यार दा। ओ सुनो मक्के दे बदबख्त तो मेरे पैगंबर इत्थे आ जाण ते बड़े
बड़ी वड्डी गल है, मैं खुबैबे भी गवारा नहीं करदा, मेरे नबी दी रेशम जी तली दे विच को कंडा चुभ जावे, वो कंडा भी खुबैब नू लगे जिहड़ा कमली वाले नू लगना है, वो कंडे भी खुबैब दे बनते चुभ जावण जिहड़े कमली वाले नू लगणे ने। मैं नहीं जबान ते गल कह सकदा, आए छुरियां लैके पै गए मेरे खुबैब नू, किसे ने कन्न वड़ दित्ता, किसे ने नक वड़ दित्ता मेरे खुबैब दा, ते दुनिया तो जांदे जांदे की फरमांदे ने, ऐ सबा जा वंज मदीने अते ते भी सुने हां मेरा, मक्के वाले सूली दिता यार खुबैब जो तेरा, इस जुरम थी पाए लावण ते मैं क्यों तेरे संग लाइया, ते क्यों मैं एक रब पुजदा एक सूर खताया, ते नाम तेरे तो ऐ महबूबा फैसला बादिया, ऐ दीवाने सन नाम तेरे तो ऐ महबूबा, लख होवे जे द्वारा लख होवे जिंदवारा, लख होवे जिंदवारा। कुदरा ऐ भी कॉन्फ्रेंस वेखिया कर, ऐ भी जलसा वेखिया कर, वो दीवानिया मेरे नबी दे दीवानिया मक्के दे चौक विच अदब सिखा दिता है, तन दियां बाजियां ला के अदब सिखाया, असी कद अदब चुकी फिर रहे हां, असी अदब बयान करने हां, साडे जिस्म दे पूरे कटे जा रहे ने। नाम तेरे तो ऐ महबूबा लख होवे जिंदवारा, कुतरा कुतरा कतरन मेरा, कुतरा कुतरा कतरन मेरा, पर मैं तैथी मूल नहा रां, तो मीनू मिला ही व रसूल ही, व तू अस्सी रूह व तू अक्की रूह व तू सबसे हूँ बुकरा तू आशीला। ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਹਿੱਕ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਬੈਠੇ ਸਹਾਬਾ, ਸਹਾਬਾ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਏ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੀ ਕੀਮਤ ਕੀ ਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਏ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਦੁਰੇ ਯਤੀਮ ਦੇ ਸਾਥ ਦੀ ਕੀਮਤ ਕੀ ਏ, ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਕੀਮਤ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਪੇਟੂ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਮਾਨ ਫਰੋਸ਼ ਹਾਂ, ਤਲੀ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਮਾਨ ਲਈ ਫਿਰਨੇ ਆ, ਲੈ ਲਓ ਇਮਾਨ ਦੇ ਦਿਓ ਪੈਸੇ। दूसरा मुकाम सुनिए अल्लाह दे कुरान दा, फरमाया खालके कायनात ने अपनी पाक किताब कुरान पाक सूरह अल हुजरात है, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने, इन्नल्लज़ीना युनादूनका मिन वराइल हुजुराती अक्सरहुम ला यअकिलून। फरमाया महबूबा तुसी आयशा दे बिस्तर ते बैठे हो, अपने घर दे अंदर हुजरे दे विच बैठे हो, ते कई बंदे बाहर खलो के तुहानू आवाज़ां मार दे ने, या रसूल अल्लाह या मुहम्मद अक्सर हुम ला या के दून। फरमाया अक्सर इन्हां विचों अकलों पैदल ने, इन्हां नूं पता ही नहीं कि मेरे नबी दा अदब की है, इन्हां नूं पता ही नहीं कि मेरे नबी नूं बुलाना किवें आ। अल्लाह सोणिया गल की है फरमाया, गल इन्हां दी जुरत किवें पई है मेरे नबी नूं आवाज मारन दी, इन्हें कुरान नहीं पढ़िया, जदों असी बुलाने ते असी कहने या अय्युहल मुज़म्मिल,
इन्हें पता नहीं असी किवें बुला लिया। या अय्युहल मुज़म्मिल कुम अल-लैल इल्ला क़लीला निसफ़हु व बिनक़्स मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि व रत्तिल क़ुरान तरतीला इन्ना सनुल्की अलैका क़ौलन सक़ीला इन्ना नाशिअत अल-लैल हिया अशद्द व अदअम व अक़वम क़ीला इन्ना लका फ़िन नहारि सबअन तवीला वाज़कुर इस्मा रब्बिका व तबत्तल इलैहि तब्तीला रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला जाओ रब नाल वही दी मुलाकात दा वक्त है दस ना ईसा नबी वल किवें जांदा सै अल्लाह मैं क्या करदा सा बैतुल लहम चले जाओ फरमाया हुण गल्लां अगे वालियां नहीं रहियां हुण समझ के जाना है हुण समझ के जाना है हुण एहतियात नाल जाना अल्लाह हुण की फरमाया गल सुन लै मेरा नबी सफर अंदर जाना है मेरा नबी हदर अंदर जाना है मेरा नबी मक्की अंदर जाना है मेरा नबी मदीने अंदर जाना है कमली वाला के अगे ते तू पीछे जिथे नबी पाक जान हत्ता के मेरा नबी अपनी बीवी दे बिस्तर दे विच लेटिया होवे ओथे सलाम लेके जाना है मगर आवाज नहीं मारनी जे आवाज मारी ते मैं रब बेअदबा च लिख छड़ांगा। तो नूरियां दा सरदार जरूर है पर जा बड़ी उच्ची है मेरे नबी नू आवाज ना मारी। अल्लाह अदब सिखा रहा जिबरील नू सिखा रहा जिबरील नू सहाबा नू अदब सिखाया जा रहा कमली वाले दा फरमाया ला तरफाऊ अस्वातकुम अपनी आवाज़ा मेरे नबी दी आवाज़ तो उच्चियां करनियां खबरदार जे तुहाडे विचों कोई आवाज उच्ची करे। सहीहुल बुखारी में आता है जब कुरान पाक दी आयत आई ना ते नबी पाक दा एक साहबी है हजरत साबित बिन कैस रज़ी अल्लाह उन्हां दी आवाज़ वैसे ही उच्ची कई बंदे जिहड़े उहदे हौली भी बोलना ते बुलारा उच्चा हो जाए फरमाते ने जो कुरान पाक दी आयत नाजल हो गई शायद नाजल होने तो बाद मसीते जाना छड़ दिता है घर दे विच बैठे ने नमाज़ां घरे पढ़ी जांदे ने रोई जांदे ने नबी पाक सलातो सलाम ने पुछया यार मेरा दीवाना कित्थे पता करो सोनिया मैं पता करना वा गवांडी गया पर दस न साबत बिन कैस रौड़ा की गए उन्हें आख्या यार रौड़ा है वे आना मीना हली नारे मैं ते जहन्निया विचो हो गया वा मैं ते अग बालिया विचों हो गया वा उन्हें आख्या गल भी ते दस ना उन्हें आख्या गल वे कुरान नहीं तो पढ़िया कुरान कहिंदा ना तरफाऊ अस्वातकुम अपनिया वादा कमली वाले दिया वादा तोचिया ना करो मैं किधर जावा मेरी आवाज बुलांदे मैं किड़े पासे जावा मैं बड़ा परेशान हाँ रोई जाता है ते जबान चो कही जाता आना मिन नहल नारे आना मिन नहल नारे आना में नहले नारे नबी पाक कोल दीवाना जनाब परवाना ओदा गवांडी नसिया नसियाया सोनिया तुहाडा यार ते रुई जांदा आंसू बहाई जांदा ते बड़ा रोंदा पिया ते कहिंदा मैं ते जहन्नम विच हो गया वा ते नबी पाक फरमांदे ने चलो आओ दीवाने दे कोल चलने आओ यार दे कोल कोई इंज दा कम कर लै
काम कर लै यार तू बेते चल के आ जावे। हजरत अल्लामा इकबाल फरमाते ने खुदी को कर बुलंद इतना के हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। जिन्ना कुछ कीता है ना उन्हां दे बुबियां ते दीवाने चल के आ जाते ने तैयार आ जाते ने। मेरे नबी दरवाजे ते पहुंचे दरवाजा खटखटाया ते नाल मेरे नबी ने केड़ा सोना जुमला बोलिया है जिस जुमले ने जनाबे साबत दा हां ठार के रख दिता है। मेरी आका फरमाते ने साबत बुबा खोल ते नाले मैं दादा नबी कह रहा माई इन्नका मिन अहले जन्ना तू जन्नत दा चौधरी है इन्नका मिन अहले जन्ना तू पक्का जन्नती है। मैं अल्लाह दा नबी गवाही पिया देना वा ला तरफउ अस्वातकुम ला तुरत ना करया जे मेरे नबी तो चा बोलण दे। मैं रब ने किया तबा सिद्दीक सदाकत सारी रोड छड़ांगा जे मेरे नबी तो उच्चा बोल पिया। फारूक मैं नहीं वेखनियां तेरिया नेकियां जे तू मेरे नबी तो उच्चा बोल पिया। हाय मैं किताब अंदर पढ़िया है जो कुरान पाक की आयत नाजल हुई है ना ला तरफउ अस्वातकुम ते हजरत उमर ने डर कहने नबी पाक दे सामने गल डाउड़ी कर देने। अल्लाह दे नबी नू बार बार पुछना पैंदा उमर की कहिंदा पिया है। सोने डर लगता है किते तुहाडे तो आवाज उच्ची ना हो जाए ते मैं सीर ते फारूक आदमे किताब अंदर पढ़िया है इस आयत दे नाजल हो हजरत उमर नबी पाक ने जो गल करया कर दे सन ते अपनियां कूड़ियां जमीन ते ला लिया कर दे सन न्यो जाया कर दे सन ते कहिंदे सन सोहणिया डर बड़ा लगदा है किते तुहाडियां बेअदबियां ना हो जाण किते तुहाडियां गुस्ताखियां ना हो जाण। यारो उन्हां अदब कीता भी है ते अदब करवाया भी है उन्हां अदब दस दिता दुनिया वालियां नूं के कमली वाले दा अदब की है। असीं कादा अदब कीता है असीं कादा कमली वाले दा इतराम कीता है खाके बन के साडा चल कन्ना ते जूना रिंगी मेरे नबी दियां गुस्ताखियां हो गईयां। असीं फिर भी अपनियां मौज मस्तियां दे अंदर असीं फिर भी अपने जनाब लै लो नहार दे अंदर असीं फिर भी नबी पाक दियां हदीसां दी मुखालफत दे अंदर कोई नहीं मनदा कोई नहीं मनदा। मेरे नबी दा दीन यतीम हो गया मेरे नबी दियां हदीसां यतीम हो गईयां ने। बादल इस्लाम गरीबा बस यूद गरीबा बतूबा ले लो गुरबा पर मैं दीन माड़िया तो शुरू हो ते माड़े ते रह जाना है अज माड़े माड़े रह गए ने। अज मैं 18 साल से जवान दे कोल नबी पाक दियां हदीसां लेके जाना वा यार दाड़ी रख लै कमली वाले ने आख्या है वो कहता चल मौल भी हदीसां चुक के लै जा अपने घर मेरे को कोई नहीं दाड़ी रखी जाती। अज मैं अपने दामन के अंदर कमली वाले दियां हदीसां पा के वड्डे वड्डे ताजरां दे बुबियां ते जा के कहना वा ओए ताजरो सूद छड़ दियो अगो कहते ने चल मौल भी आ चुक के हदीसां घरे लै जा असी नहीं सूद छड़ सकते। वो मैं कादियां गल्लां तुहानू करां अज मैं परदे वालियां हदीसां चुक के मामा बहनां दे कोल जाना वा मेरी ओ बहनो मेरी ओ माओ परदा करिया करो अगो जवाब आंदा चल मौल भी आ चुक हदीसां लै जाओ साडे कोलों परदा नहीं कीता जांदा। हाए मेरे नबी दा दीन यतीम हो गया है कोई वाली वारस नहीं रह गया दीन दा जदो वारस जिंदा सन दीन दे जदो दीवाने जिंदा सन किसे दी जुरत है ऐसी को गल कर जावे। हाय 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 अल्लाह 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 तवज्जो करना हजरात दी वक्त मदीने च गल मशहूर हो गई कि नबी पाक सलाम ने अपनियां तमाम बीवियां नूं तलाक दे दी। इस तो पहले दी एक गल होर सुन लो फिर सुना नबी पाक सलाम दे घर विच एक बीवी सी मेरी तुहाडी मां उहनां दा नाम सी सैयदा उम्मे हबीबा रजी अल्लाह ताला उम्मे हबीबा हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह ताला अनहो की बहन है हजरत सरदार अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अनहो की बेटी है। सरदार
सरदार अबू सुफियान कलमा नहीं पढ़िया ते आया मदीने ते दिल कीता चलो धी नूं मिली चली। सरदार अबू सुफियान चलते चलते मदीने दे अंदर अपनी बेटी दे दरवाजे ते पहुंचे। दरवाजा खटखटाया ते धी ने बुआ खोल दिता। सरदार अबू सुफियान अपनी बेटी दे घर दाखल होया ते जो जनाब बैठन लगा ते आख्या पुत्र खलो जा। हज़रत सय्यदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाहु ताला ने फरमा दिया ने बाजी एकदम रुक जाओ ठहर जाओ ना। खलो गए रुक गए ते जनाब सय्यदा उम्मे हबीबा ने पिछाया बिस्तरा चुक दिता है विछाया बिस्तरा उठा दिता है। सरदार अबू सुफियान कहिंदा उम्मे हबीबा इत्थे ते घरां दे विच बाप आ जावे ते तियां नवियां दोरां कढ के विछा देंदियां ने। अज तू मेरे नाल किड्डी वड्डी चाह पई करनी है के विछिया बिस्तरा चुक दिता है। ते सय्यदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा अर्ज़ा करदियां ने बाबा बिस्तरा तां चुकिया है बिस्तरा मेरी जान मुहम्मद दा है बिस्तरा मेरे प्यारे महबूब मुहम्मद आए मेरा नबी भी पाके बिस्तरा भी पाके तुसी काफर हो मेरे नबी दे बिस्तरे ते नहीं बह सकदे। ओना नबी पाक दे बिस्तरे दा भी अदब सिखाया ओना कमली वाले दियां गल्लां दा भी अदब सिखाया। लोकां नूं मदीने विच गल मशहूर हो गई है गल की है कि नबी पाक ने अपनियां बीवियां नूं तलाकां दे दित्तियां ने ते सय्यदना हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु दी बेटी भी नबी पाक रसूलां दे घर अंदर मेरी तुहाडी मां सय्यदा हफ्सा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा नबी पाक दे निकाह अंदर ने नबी पाक ने तलाकां नहीं सी दित्तियां। असल विच नबी पाक ने इला फरमाया इला इला का मतलब है खामद अपनी बीवी से कह दे मैं एक माह के लिए अल्लाह की कसम तेरे करीब नहीं आऊंगा मैं एक माह के लिए तेरे घर में दाखिल नहीं होऊंगा इसको इला बोलते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इला फरमाया ते इला की ताकत हो वजह की बनी हो भी सुन लो सारिया बेगमात नबी पाक दियां बीवियां कठियां होके आईया अर्ज कर दिया ने या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सानू कोई तुसी सोने दे जेवरात लै दियो सानू मकान अच्छे अच्छे बना दियो और जनाब साढ़े वास्ते थोड़ा बहुता इंज दा समान मुहैया करो। नबी पाक फरमांदे ने मुहम्मद दे घर विच दुनिया दा तस्करा कित्थों आ गया तुहाडी जुरत किवें पई है मेरे घर विच दुनिया दी गल करन दी जाओ एक माह के लिए मैं तुम सबसे इला करता हूं मैं किसी के पास नहीं आऊंगा। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक बाला खाना चुबारा ओदे अंदर तशरीफ लै गए ओदे चो अल्लाह दे पैगंबर निकलदे ने मस्जिद नबी विच जांदे ने ते वापस उत्थे चले जांदे ने उत्थे ही आप नूं खाना दित्ता जांदा है। अल्लाह दे मदीने च गल मशहूर हो गई है कि नबी पाक ने अपनियां बीवियां नूं तलाकां दे दित्तियां ने। सय्यदना हज़रत उमर रज़ी अल्लाह गल सुनिया जे अज शादियां दे मौकियां ते साडा सारा तकवा निकल के बाहर टुर जांदा है की करिए धियां नहीं मंदियां की करिए पुत्र नहीं मंदे जुरत का दिए पुत्र दी नबी पाक दी गुस्ताखी कर जावे जुरत का दिए धी दी नबी पाक दी अदी दी मुखालफत कर जावे। जिन आदम सिखाया है वो नादम सिखाण वाले कमाल कर दिते ने। सय्यदना हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर हज़रत उमर दा बेटा है ते जंग तो वापसी ते सवारी मेरे नबी दी सवारी तो अगे लगन लगी है ते आपने अपने बेटे नु तो फरमाया अब्दुल्लाह अपनी सवारी पीछे कर लै तेरी सवारी कमली वाले तो अगे नहीं जानी चाहिए जे तेरी सवारी अगे बढ़ गई मैं भुल जावांगा कि तू मेरा बेटा है मैं गुस्ताख समझांगा। जुरत किवें पई है मेरे नबी तू अपनी सवारी अगे करम दे। हजरत उमर फरमाते ने मैं बड़ा परेशान होया अल्लाह दे नबी ने जो सारियां बीवियां नूं तलाकां दे दित्तियां ते विच मेरी बेटी भी ते मौजूद है ना मैं आया। फरमाते ने नबी पाक बाला खाने विच मौजूद ने ते दरवाजे ते दरबान बन के हज़रत ते बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला खड़े ने। अल्लाह मर्द कीती मैनू जान देना हज़रत ते बिलाल कहंदे ने सोने ने मना फरमाया कोई अंदर नहीं दाखिल हो सकता बिलाल जाना कमली वाले को इजाजत लैके आना दसो तुहाडा गुलाम नौकर
बिलाल तुहाडा नौकर ते गुलाम उमर आया है। हजरत बिलाल अंदर कहने वापस आए ने, उमर जी इजाजत कोई नहीं मिली, तुसी अंदर नहीं जा सकते। फरमाते ने मैं थोड़ी देर तक खड़ा रहा, इंतजार किया। मैं फिर जनाबे बिलाल नूं आखिया, बिलाल जी कमली वाले अगे गुजारिश करो ना, मैं तुहाडा नौकर ते खादम तुहाडा चाकर उमर दरवाजे अगे खलोता वां। अल्लाह ते नबी पाक ने फरमाया जे इजाजत कोई नहीं अंदर नहीं आण दी। ते अंदर उमर उच्ची आवाज नाल अर्ज करदे ने, सोहणिया नबिया ए ना समझिया जे कि मैं अपनी बेटी वल्लों माजरत करन आया वां, मैनूं अल्लाह दी कसम ऐ सोहणिया, मैं अपनी बेटी वल्लों माजरत करन नहीं आया, मैं ते पुछण आया वां मेरी बेटी दा जुर्म तुसी दस दिओ, तौण मैं उमर ला के तुहाडे कदमां च रख छड्डांगा। मेरी बेटी की जुरत किवें पई है कमरी वाले दे सामने गुस्ताखियां करन दी, बस मैनूं ना दसो मेरी धी ने जुर्म किहड़ा कीता है, मैं तौण ला के रख देवां अपनी बेटी दी। उहनूं पता नहीं जा किड्डी वड्डी है, उहनूं पता नहीं किड्डी वड्डी शख्सियत है, उहदी जुरत किवें पई कमरी वाले दे सामने बोलन दी। अज मेरी बेटी कुरान सुन्नत की मुखालफत कर दी है, मैनूं परवाह कोई नहीं, मैं कहना वा मैं की कर सकना वा, जिन्ना अदब करवाना सी वो ना करवा दिता, जिन्ना सिखाना सी सिखा दिता। ऐ नात दे लोग रब दा कुरान कहिंदा है, ला तरफउ वस्वातकुम, लोगो मेरे नबी दी जात तो ऊंची जात कोई नहीं, मेरे नबी दी बात तो ऊंची बात किसी दी कोई नहीं, मेरे नबी जात अंदर भी वहदा उला शरीक ने, मेरे नबी बात अंदर भी वहदा उला शरीक ने। उन आदम कीता भी, उन आदम सिखाया। 1183 हिजरी की बात करूं, बात खत्म करूं, आखिरी गल 1183 हिजरी है। एक अंग्रेज कमांडर ने नबी पाक दी गुस्ताखी की थी। उन्हें दिनों चिक दीवाना जिंदा सी जिहदा नाम सी सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी। हाय सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी नूं पता लगा फलाने कमांडर अंग्रेज ने मेरे नबी की गुस्ताखी की थी। सुल्तान अयूबी ने कसम चुक ली, मैं कपड़े भी नहीं बदलांगा, मैं घर भी नहीं जावांगा जदों तक बदला नहीं ले लवांगा। लिखा है तारीख की किताबों में, उठाओ सुल्तान अयूबी ने अपने जिस्म से पहने हुए कपड़े तब्दील नहीं किए थे, अपने महल में दाखिल नहीं हुआ था जब तक उसने उसका सर तन से जुदा नहीं किया था। उसने कहा मैं कपड़े बदलू तो कैसे बदलू, मेरे नबी की गुस्ताखी हो रही। दीवाने मुक गए, परवाने मुक गए, खोखले साडे रंगे वेले जे बोमन रह गए। अल्लाह सानू कमली वाले नाल पक्की सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। वाखिर दुआ।